अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम निज़ाम है और मैं सूरत गुजरात से हूँ। और ये जो फ़ोन देख रहे हो आप, ये आया है अहमदाबाद से। दोस्तों, मेरी कस्टमर के साथ बात हो चुकी है। कस्टमर ने मुझे बताया कि भैया जी, इस फ़ोन में मैं 2 से 3 बार डिस्प्ले डलवा चुका हूँ, फिर भी ये डिस्प्ले टूट जा रही है। ओके दोस्तों, तो चलिए चेक करते हैं कि ये डिस्प्ले क्यों टूट रही है बार बार। और फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं कस्टमर को थैंक्स बोलना चाहूँगा कि उन्होंने हम पे ट्रस्ट किया और फ़ोन हमारे पास बनाने के लिए भेज दिया। और वैसे तो भैया जी ने पार्सल बहुत ही अच्छी तरीके से पैक किया है, पूरा सेफ्टी के साथ। दोस्तों, आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि आप कॉपी फोल्डर लगाओगे तो आपका फ़ोन सही से चलेगा नहीं, डिस्प्ले सही से नहीं चलेगी, फिटिंग नहीं आएगी बराबर। और उसके बाद एक और प्रॉब्लम आता है जिससे कि आपकी बैटरी भी उतरती है कॉपी फोल्डर लगाते हो तो, और फ़ोन भी ज़्यादा हीट होता है। तो प्लीज़ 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 आप कॉपी डिस्प्ले मत लगाइए, हो सके तो ओरिजिनल डिस्प्ले लगाइए।